आप में से जितने भी लोग चाय पीते हैं उन सबके लिए खुशखबरी है। देखो अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, देखो चाय का नेचर एसिडिक होता है, इसलिए जब भी कोई व्यक्ति चाय पीता है तो चाय उसके पेट में एक कटीले तारों वाला वातावरण बनाती है, जिससे व्यक्ति को एसिडिटी होती है। लेकिन ये बहुत कम लोग जानते हैं कि यदि चाय पीने से तुरंत पहले एक गिलास पानी पी लिया जाए तो पेट का वातावरण संतुलित हो जाएगा और चाय नुकसान की जगह हमें फायदा करने लगेगी, क्योंकि चाय में पॉलीफेनॉल नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारे शरीर के लिए वरदान है। ये बात बहुत कम लोग जानते हैं, इसलिए इस बात को सबसे शेयर करना।